सस्ता है दोस्तों। ये देखिए एंगल ग्राइंडर मशीन है। इसमें क्या हुआ, लोड देने के टाइम फर घर घर का आवाज़ आता है, लेकिन मशीन से जो तो आवाज़ आता है उससे अलग आवाज़ आता है। लेकिन कुछ कमी गिर गया, ख़राबी हो गया बेरिंग में या गियर में, इसलिए हम लोग देख रहे हूँ। तो बहुत सारे टारगेट है, बेरिंग ख़राब है, गियर तो हम लोग को अच्छा लगता है। तो इसलिए धूल ढुकने का जो प्लेट दिया उसको निकाल देता हूँ। पहले बेरिंग निकालना पड़ेगा, गियर भी निकालना पड़ेगा बेरिंग लगाने के लिए। तो देखो हम लोग कैसे निकालते हैं बेरिंग को, ध्यान देकर रखना। ऐसा करके खोला है, वैसा करके फिटिंग करना। उसको पहले थोड़ा मारूंगा, फिर नहीं खुलेगा तो जोर से मारूंगा, लेकिन सावधानी, वो गियर का जो धार है और ऊपर जो बोल्ट में मारता हूँ वो पेचक ना जाए, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। इसमें देखो कितना सारे धूल ढुक के, डस्ट ढुक के खराब है, वो साफ करके लगाना पड़ेगा। और जो रिन दिया है बेरिंग है उस हम लोग तो टेस्टर में खोलूँगा, लेकिन आप लोग नॉइज प्लस से खोल सकते हो। साइड में देखो नया बेरिंग भी है, और ये सावधानी से खोलना, हाथ में ना लगे। उल्टा आके बेरिंग ठोक के खोल दूंगा बोल दे के। इसके बाद थोड़ा गेरेज में कमी है, लेकिन याद रखना दोस्तों, जैसा करके खोला है वैसा ही लगाना। हम लोग लगाने वाला वीडियो नहीं दिखाया, ध्यान रखना। देखो इसे ठोक ठोक के थोड़ा हल्का से बाड़ी दे के फिटिंग हो गया। देखो कंपनी जैसा बनाया था ऐसा ही हो गया। इसके बाद हम लोग बोल्ट दे के टाइट कर दूँगा। बढ़िया से टाइट करना, इसको ड्राइवर देके कमी ना रह जाए टाइट फिटिंग में। लेकिन एक बात को याद रखे, जैसा करके खोल लिया वैसा करके ही फिटिंग करना पड़ेगा आपको। फिटिंग करने वाला वीडियो अलग से दूसरा वीडियो में बताऊंगा, अगर कमेंट करेगा तो। थोड़ा प्लेट लगा दे, इसमें ज़्यादा डांस ना ढुके ज़रा सी। इसके बाद देखता हूँ कैसे चलता है मशीन। सस्ता है दोस्तों, हो गया मेरा मशीन।